ओके। जय हिंद, जय महाराष्ट्र। इस वक्त हम लोग गोलकोट बुद्धवाड़ी में जो हमारे बुद्ध समाज के भाई लोग रहते हैं, यहाँ पर मुमरा नूरानी मस्जिद की तरफ से यासिर भाई के ज़रिए से जो राशन किट्स आए हुए हैं वो तकरीबन 50 हम लोगों ने यहाँ के जो जिम्मेदार हमारे भाई लोग हैं इनके ज़रिए से यहाँ गांव में 50 घर है, हमने 50 लोगों को पहुँचाया है। हम अल्लाह की बारगाह में दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला उन तमाम लोगों को जिन्होंने इस कार्य खैर में हिस्सा लिया और हमारी मदद की और इन ज़रूरतमंदों की ज़रूरतें पूरी हुई, दुनिया व आखिरत में बेहतर से बेहतर बदला अता फरमाए। आमीन। जय हिंद, जय महाराष्ट्र।